जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएंगे हेल्दी काढ़ा जो इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है और हमारी सेहत के लिए भी बहुत लाभदायक है। और घर में इसको बना के छोटे बड़ों को सबको पिलाइए। ये बहुत ही हेल्दी है। तो सबसे पहले हम लेंगे इस काढ़े को बनाने के लिए गुड़, हल्दी पीसी हुई थोड़ी सी, अजवाइन, तेज़पत्ता, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी का टुकड़ा, अदरक का टुकड़ा। इसे हम कद्दूकस कर लिया जो 1 इंच है, आधा अभी और हम उसे और कद्दूकस करके डाल देंगे। और गिलोई, जो गिलोई की बेल होती है, तो हमने उसकी ये डंठल काट के इसको हमने धो के साफ पानी से ले लिया। और इसके ये इस तरह के इसके गिलोई के पत्ते होते हैं, तो हमने ये पत्ते नहीं डालना है, सिर्फ इसके डंठल को हमें काटना है। और ये तुलसी के पत्ते फ्रेश वाले, अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो सूखी तुलसी भी चलेंगी, तुलसी का पाउडर भी चलेगा। और ये अजवाइन, इसको भी आप अगर दरदरा कूट के डालोगे तो इसका स्वाद भी बढ़ जाता है और बहुत अच्छी खुशबू आती है। और काली मिर्च को भी मैंने थोड़ा दरदरा 4-5 काली मिर्च को कूट लिया, जो इसका भी स्वाद भी बढ़ाती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो ये हम सब चीज़ें लेके इसको हम 1 लीटर पानी उबालने के लिए रखेंगे। ये हमने 4 गिलास पानी एक भगोने में लिया है, इसे हम उबलने देंगे। और ये उबल जाए तो फिर हम सारी चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। ये हमारा पानी उबलता, तब तक हम इस डंठल के छोटे छोटे टुकड़े कर लेते। ये हमने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अगर आपके पास गिलोई नहीं है तो कोई बात नहीं, गिलोई को अवॉइड कीजिए, बाकी ये सारी चीज़ें आप डाल के इसका भी काढ़ा बना सकते हैं। बस हमारा पानी उबल जाए तो हम इसमें ये सब डाल देंगे। ये आप हफ्ते में 1 बार ज़रूर बना के सबको पिलाइए और ख़ुद भी पीजिए। ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। और इसके पत्ते भी, गिलोई के पत्ते भी बहुत काम आते हैं। तो हम इसके डंठल को ही अभी लेंगे। जब तक हमारा पानी उबल जाता है तो हम इसे भी कद्दूकस कर लेंगे। गुड़ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते। अगर बच्चों को पिलाना है तो थोड़ा टेस्ट अच्छा आएगा तो थोड़ा गुड़ और ज़्यादा भी इसमें आप डाल सकते हैं। वैसे ये काढ़ा आप बनने के बाद पियोगे, बहुत ही खुशबू भी अच्छी आती है और कोई कड़वापन भी नहीं रहता, और काढ़ा पीने में भी बहुत अच्छा लगता है। अब हम सबसे पहले इसमें ये गिलोई डाल देंगे। इसके बाद हम डालेंगे अदरक, ये 3-4 लौंग है, ये डाल देंगे। ये अजवाइन, ये हमने 2 तेज़पत्ता लिया है। आपके पास बड़ा साइज़ का है तो आप 1 तेज़पत्ता डालिए। ये काली मिर्च दरदरी कुटी हुई, ये भी हम इसमें डाल देंगे। ये हम दालचीनी का 1 टुकड़ा है, ये भी डाल देंगे। आपके पास दालचीनी का पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और ये हम तुलसी है, तुलसी आप ज़्यादा भी डाल सकते, ये तो सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है, तो हम इसमें तुलसी थोड़ी ज़्यादा ही डाल रहे, तो ये हम तुलसी भी इसमें डाल देंगे। गुड़ हम आखिरी में डालेंगे। और ये हल्दी पाउडर है, ये भी डाल देंगे। और इसे 1 लीटर को आधा लीटर होने तक मीडियम आंच पे इसे हम उबलने देंगे। ये हमारा 1 लीटर का आधा लीटर पानी हो चुका है। अब हम इसमें ये गुड़ डाल देते और इसे गुड़ को अच्छे से पिघलने देंगे।
इतना काढ़ा बनाने में 1 लीटर का आधा लीटर पानी करने में हमें 10 से 15 मिनट लगते हैं और गैस को बिल्कुल धीमा रखना है और उबालना है। ये हमारा काढ़ा अब बन गया है, हम गैस को बंद कर देते हैं। अब हम इसको छान लेते हैं पानी को। तो सारा पानी हम छान लेंगे। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और ये पीने में भी बहुत अच्छा लगता है। आपकी लेमन टी, ब्लैक टी से भी बहुत अच्छा लगता है। आप ज़रूर इसको बना के देखिएगा। ये देखिए, ये हमारा सारा कस इसमें रह गया और हमने ये पूरा छान लिया। अब हम इसको ग्लास में डाल देते हैं। ये हमारा गर्मा गर्म काढ़ा बनके तैयार है। इसे आप भी बना के देखिए और घर में सब लोगों को पिलाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू।